देखिए गाइस जी, एक छोटा सा है, बहुत दौड़ा रहा है, लेकिन उसके बाद एक बहुत बड़ा है, विशाल का जंगली हाथी है। देखिए 40 की संख्या वाला में से बहुत बड़ा है। थोड़ा फोन हिल रहा है। बहुत बड़ा है, देखिए एगो, थोड़ा फोन हिल रहा है। तो गाइस बहुत दौड़ा रहा है उन लोगों को, इन लोग थोड़ा खेल रहा है। एक पन्नी पकड़ा हुआ है हाथ में।